बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वला सौफा यूती का रब्बु का फतर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिटी 42 की खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन शहर रमज़ान में खुश आमदीद। मैं हूँ अबूज़र मुअज़्ज़म और उम्मीद करते हैं कि आपका आज का रोज़ा जो है खैरियत से गुजर रहा होगा। 15 रोज़े हैं हो चुके और उम्मीद करते हैं बकिया रोज़े भी अच्छे खैरियत से गुजरेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में शेखुल वज़ाइफ हकीम तारिक महमूद चुगताई, चीफ एडिटर ऑफ करी। अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से? करम। अल्हम्दुलिल्लाह जी। आज 15वां रोज़ा गुजर रहा है, तो आज का तोहफ़ा हमारे देखने वालों के लिए ज़रूर है जी, मैं तो तोहफे संभाल संभाल के लाता हूँ। जी बिल्कुल। कुरान पाक की एक छोटी सी आयत है, ला युजल्लीहा लिवक्तिहा इल्ला हू। बस जी। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह ताला अलैहि सलामुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि जिस शख्स ने विलायत पानी हो, रूह की दुनिया पानी हो, मन की दुनिया पानी हो, जज्बों की दुनिया पानी हो, और जो शख्स ये चाहता है कि मौत के वक्त मेरा दिल रोशन रहे और उसके दिल में कश्फ हो, जी कमालात हों, रूहानियत की लज्जत, इबादत की लज्जत और दुआओं की लज्जत नसीब हो, वो सिर्फ असर की नमाज के बाद सांस रोक के ये पढ़ ले। अब वो दो बार, 9 बार, 10 बार, 11 बार, एक बार, ला युजल्लीहा लिवक्तिहा इल्ला हू। मैं एक दफा फिर अर्ज करूंगा, जी जी। ला युजल्लीहा लिवक्तिहा इल्ला हू। बस ये पढ़ना है और सांस रोक के। ठीक। इसके वो कमालात हैं, आज जो शख्स दिल की दुनिया, रूह की दुनिया और सुकून की दुनिया से महरूम है और जिनकी ज़िंदगी में सुकून लुट चुका है, मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा इंशाअल्लाह। और जो शख्स ये चाहते हैं कि उनको रूहानियत इस साइंसी दौर में भी मिले, इस मादे के दौर में, अफरा तफरी नफ्सा नफ्सी के दौर में, वो इस छोटे से वजीफे को ना छोड़ें और इसको ज़रूर याद कर लें इंशाअल्लाह। बेहतरीन। सही हकीम साहब, जैसे कि आज 15वां रोज़ा है और जैसे जैसे रोज़े गुजर रहे हैं इंशाअल्लाह हम तीसरे शक की जानिब भी बढ़ रहे हैं, तो एक बड़ा मसला जो कि हम पहले भी इसका जिक्र कर चुके हैं कि कमज़ोरी फ़ील होती है जैसे जैसे रोज़े बढ़ते हैं ना, 20वें रोज़े के करीब जाके जो देखने वाले सुनने वाले उनकी ये आती है अक्सर कि जी रोज़े की वजह से कमज़ोरी, काम जो है दफ्तरों में अमूर अंजाम देना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, गर्मियाँ भी हैं, बढ़ रहे हैं दिन। इसमें ऐसा कोई टोटका बताएगा कि हमारे देखने वालों के लिए आसानी हो जाए? लाहौरियों को तो नहीं हो, लाहौरी खाते बहुत है, तो असर की नमाज के बाद तक तो मगरिब से पहले तो उनको एक डिकार अच्छा सा आता है कि अभी खाना है, ठीक है, और मगरिब के बाद फिर नई कहानी शुरू हो जाता है शुरू। ठीक है। बहरहाल इस सिलसिले में ऐसा करूंगा, पहले दौर में ना खाने के बाद गुड़ खाते थे। गुड़, हाँ ठीक। अच्छा, अब भी गुड़ की रीत रिवायतें वापस लौट रही हैं। गुड़ वाली चाय, जी जी, गुड़ वाले मीठे चावल हमारी खास खसूसी डिशों में शामिल हो गई है। ठीक है। गुड़ वाले चावल, गुड़ वाली चाय, अगर खाने के बाद गुड़ ले लें, लेकिन गुड़ के सिलसिले में एक मैं थोड़ी सी बात ज़रूर अर्ज करूंगा, जितना गुड़ सफ़ेद होता जाएगा, शक्कर सफ़ेद होती जाएगी, केमिकल और उसकी जान ख़त्म होती जाएगी, और जितना मैला होता जाएगा, जिसे डार्क कहेंगे, डार्क ब्राउन कहेंगे या मैला कहेंगे, शक्कर हो या गुड़ हो जी, उतना उसकी सूरत खूबसूरती में कमी, लेकिन तासीर बेहतरीन। ठीक है। एक ज़िमनन और बात भी कहूँगा जी, किशमिश और खुबानी, किशमिश और खुश्क, खुबानी, खुबानी खुश्क, जी जितनी साफ सुथरी होगी, और किशमिश जिसे सौगी कहते हैं, मेवा कहते हैं, ये जितना सफ़ेद साफ सुथरा होगा उतना ये तेजाब से धोया हुआ होगा। अच्छा, और जितना ये मैला, क्योंकि ओरिजिनल आप घर में अंगूर लेके खुश करें तो उनकी शक्ल ऐसी होगी जैसे कि बिल्कुल मैली। बिल्कुल ठीक। अब उसको खूबसूरत बनाने के लिए तो केमिकल लगाने, सही, तो गुड़ इस्तेमाल करें, ठीक है। खाने के बाद गुड़। अच्छा, फिर गुड़ अगर इस्तेमाल किया जाए, शुगर का मरीज भी अगर गुड़ इस्तेमाल करे तो शुगर नहीं बढ़ता, शुगर बढ़ेगी नहीं, ठीक नहीं है। और सारा दिन फिटनेस, तंदुरुस्ती, सेहत, चाको चौबंद और 17 घंटे के रोजा महसूस नहीं होता इंशाल्लाह। बाज मुल्क ऐसे हैं जहां 23 घंटे का रोजा है। जी बिल्कुल है। मैंने उन्हें गुड़ बताया, कहते आपने तो हमें जान दे दी। सुभान अल्लाह, ठीक है जी, तो गुड़ जो है अब इसको इस्तेमाल शुरू कर दें सहरी के टाइम जी और से अगर इफ्तारी के बाद बहुत अच्छी बात है, भी ठीक है, यानी हर खाने के बाद। सही, इफ्तारी के बाद भी करें तो जो है पहले दौर में लोग 40-40 मील रोजाना पैदल चलते थे जी, शहर से गांव, कचहरियां आते थे, उनकी पोटली में रोटी और गुड़ होता था। ठीक है, रोटी और गुड़ खाया फिर सेहतमंद, ज़बरदस्त, ठीक है। हकीम साहब, बात जिस तरह से गुफ्तगू का सिलसिला जारी है और कोशिश है देखने वालों के लिए आसानियाँ पैदा हों, कुरान और सुन्नत की रोशनी में जो तरीक़ाकार बताए जा रहे हैं,
एक और मसला है जिसके हवाले से कुछ लोग बताते हैं कि जिस तरह दफ्तरी उमूर हैं, कंप्यूटर पे बैठना होता है, 8-8 घंटे की शिफ्ट होती है, 8 घंटे कंप्यूटर के सामने, चलें उसमें से 1 घंटा अगर आप रिलैक्स भी कर लें, 7 घंटे कम अज़ कम कंप्यूटर के सामने, स्क्रीन के सामने बैठ रहे हैं, जिससे आँखों में भी असर पड़ रहा है, पट्टों में, गर्दन के पीछे, कमर पर। उसके कोई ऐसे असरात भी हैं कि वो देर पा भी रहते हैं, कई लोगों को बड़े बड़े मसाइल पैदा हो जाते हैं इस वजह से। नज़र कमज़ोरी तो एक छोटा सा मसला है, बड़े बड़े दीगर मसाइल कमर के, पट्टों के और दीगर मसाइल हैं। इसका कोई ऐसा टोटका जिससे आसानी हो सके कुछ? जो हजरात आंखों के शोबे के हैं, कंप्यूटर, कैमरा, किताब, वो सिर्फ 2 काम लाजिम करें जी। एक तो सोते वक्त आंखों की मालिश करें जैतून के तेल से। ठीक है जी, अच्छा मालिश पता है कैसे करनी है? जैसे बच्चा रोता है और आंखें मलता है, सही सही सही, ठीक है और बच्चे की नजर उस आंखें मलने से तेज होती है। ठीक है ठीक है। आपने बच्चा देखा ना, अगर रो भी रहा है आंखें ही मल रहा है, मैं बाजू का देखता बच्चे को देखता हूँ, मैं भाई तू बड़ा समझदार साइंसदान है। सही में साथ का ठीक है। एक तो उस तरह थोड़ा सा तेल, और वो जैतून का तेल आंखों के अंदर भी चला जाए, क्योंकि हमारी साइंस जो इस वक्त है वो कहते हैं जैतून के तेल की, एक्स्ट्रा वर्जन में जैतून के तेल की स्लाई आंखों में लगाएं। सही। तो एक तो ये है कि जैतून के तेल की मालिश करें। ठीक है। दूसरा, सुरमा जरूर डालें। सही। मैंने अर्ज किया था कि हमदर्द का एक सुरमा है बिंगर। जी जी, आपने जिक्र किया बिंगर, हाँ जी। मैं खुद भी वो इस्तेमाल करता हूँ और बहुत कमाल चीज़ है। किसी भी दवा खाने की अच्छी बनी हुई चीज़ मैं लोगों को ज़रूर बताता हूँ। ठीक है। 3 सलाई दाएं तरफ, 3 बाएं तरफ। जिंदगी भर में कभी नज़र कमज़ोर नहीं होगी, हल्के नहीं पड़ेंगे। ठीक है। हल्के कर के लिए लोग बफिंग कराते हैं, या बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं होगा। सही सही। ये सब इसके साथ साथ जो पट्टों तक भी इसके असरात कमर तक भी जाते हैं, बैठ बैठ के जो काम करते हैं, वो उसके लिए पाँव और उसके तलवों टखनों तक की मालिश करें। वो मालिश वाला तरीका मालिश करें। और एक मैं वर्जिश बताता हूँ, एक छोटी सी वर्जिश है, अगर वो कर लें, ये देखें जी, ये मैंने की है, सही, ये देखें, ये योगा की एक वर्जिश है जी, योगा के बिल्कुल। ये ऐसे करके ना सिर्फ 3 मिनट बैठे रहें और इन 2 नाखूनों के अंदर देखें। ठीक है। 3 मिनट में आपकी बिल्कुल थकान खत्म। अच्छा, योगा तो इसकी मिसाल जो देता है वो मिसाल देते हुए मैं झिझक रहा हूं। सही। योगा कहता है गधे को 24 घंटे काम कराएं, ठीक है। 2-3 दफा ऐसे लौट पॉट होता है, फिर फ्रेश। ठीक है, बिल्कुल। मैंने फिर इस एक गधे वाले से पूछा, मैंने कहा इतना थक मारते भी हैं, इसको करते भी हैं। उसने कहा जी इसका सिर्फ ये है कि अगर इसकी थकान उतारनी है, इसको मिट्टी में 2-3 दफा लौट पॉट, वो उसकी एक्सरसाइज हो जाती है, बिल्कुल फ्रेश हो फ्रेश, जाता जस्ट लाइक ये चेक। इसको करके आंखों और अंगूठों पे ऐसे देखना अंगूठों पे है, देखना है। आप 3 मिनट घड़ी के देख लें, चौथे मिनट में आपका जिस्म ऐसे होगा कि जैसे जंजीरों से निकल आया है। सुभान अल्लाह, इंशाअल्लाह ताला इसका ज़रूर असर होगा और देखने वाले भी इसको ज़रूर फॉलो करेंगे। हकीम साहब, आगे बढ़ना है प्रोग्राम में, लेकिन एक ब्रेक ले लेते हैं, फिर इंशाअल्लाह हाजिर होते हैं। नाज़रीन, शाह रमज़ान में वक्त है एक ब्रेक का। वेलकम बैक नाज़रीन, शाह रमज़ान में एक बार फिर खुश आमदीद। ब्रेक पर जाने से पहले हकीम साहब, जैसे हम गुफ्तगू कर रहे थे नज़र की कमज़ोरी, पट्टों की, और उसके बाद योगा का भी एक आपने तरीका बताया जिससे आसानी होगी, थकान दूर होगी, उस पर हमने मज़ीद थोड़ी जो बात करनी है। उससे पहले एक कॉल ले लेते हैं, तो फिर इंशाल्लाह इस पर बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम, बात कीजिए, अपना नाम बताइए। हकीम साहब आपको सुन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी जी हकीम साहब बात कर रहे हैं। जी जी, हकीम साहब आपको सुन रहे हैं, आप बात कीजिए। हकीम साहब, मुझे आपको ये बताना था कि मैं कराची से बात कर रही हूँ। मेरा बेटा मोहम्मद अहमद जो आपके पास लाहौर इलाज के लिए आता है, इसको अल्लाह ताला ने बहुत शिफा दी है। हकीम साहब, बहुत शिफा दी है। मेरे बच्चे का दुनिया में कोई इलाज नहीं था, कोई भी इलाज नहीं था, लेकिन आपके इलाज के बाद मेरा बच्चा माशाल्लाह बहुत बेहतरी की तरफ जा रहा है। आपने मुझे हामीम लाइन सरों का वजीफा बताया था। हकीम साहब, उनकी पढ़ने की मैंने बहुत से लोगों को बताया, अल्हम्दुलिल्लाह हकीम साहब सबको बहुत बहुत फायदा हुआ है और उसने मुझे बहुत दुआएं दी हैं। और मुझे ये बताना था हकीम साहब, मेरे शौहर जो है वो नमाज नहीं पढ़ते थे, माशाल्लाह वो तहज्जुद गुजार हो गए, अपने कुरान पढ़ते हैं वो। और आपने हमें बताया था कि हामीम ला यंसरून बिल्कुल 1 मिनट के लिए भी नहीं छोड़ना है, फालतू की तरह जैसे आपने बोला था पढ़ना है, बस पढ़ते ही रहना है मुसलसल। हकीम साहब हम लोग पढ़ रहे हैं मुसलसल, और दर्द भी आपका सुन रहे हैं। जज़ाकल्लाह जी। हामीम लायुन सारून, जहाँ इंसान जिंदगी की मायूसियों में चला गया हो,
और ख़ास तौर पे कैंसर, लाइलाज बीमारियां और जादू और सिफली अमल। जी ये अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा खंदक में अपने असहाब और आल को बताया था। जो जितने भी ग़ुलामान मुस्तफ़ा थे जी जी ग़ज़वा खंदक में मेरे आका ने उस वक्त फरमाया था, और वो हाल ये था कि साहबा के पेटों पे पत्थर बंधे हुए थे सही, और कुछ भी नहीं था, ठीक और है अल्लाह ने फतह अता फरमाई। जी तो हामीम लायुन सारून मोहतरमा ने बताया कराची से मैं ये सबको इजाज़त देता हूँ, मुझे अपने बड़ों की तरफ से इजाज़त है, इसमें बरकत होती है। जी इसको दिन रात वज़ू बेवज़ू हर पल हर सांस पढ़ें। कोई दुनिया की लाइलाज बीमारी, तकलीफ, मुश्किल, परेशानी है, इसको पढ़ें, लेकिन इस तरह पढ़ें जिस तरह ये खातून कह रही हैं। 2-4 दिन पढ़ के छोड़ने नहीं। छोड़ना नहीं है, पढ़ते रहना है, बहुत पढ़ते कमाल रहना। चीज़। इंशाल्लाह इंशाल्लाह इसका ज़रूर असर होगा, देखने वाले सुनने वाले जो है इस पर अमल करेंगे। लेकिन सर एक और कॉल ले लेते हैं, जी, फिर जी। इंशाल्लाह दोबारा अपनी गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। जी अस्सलाम वालेकुम, बात कीजिएगा। कॉल जो है ड्रॉप हो गई। हकीम साहब, जी। जिस तरह से हम बात कर रहे थे योगा की आपने बताई, उस पर जो है रोशनी मज़ीद डालिएगा देखने वालों के लिए। मैं चाहूँगा कि ये देखिए, ये देखिए, जी ये ऐसे ऐसे हाथ कर लें। ठीक है, उम्मीद है कि हमारे नाज़रीन मुझे देख रहे जी होंगे। जी वो क्लोज कर रहे हैं ठीक आपके है, इंशाल्लाह। जी ऐसे हाथ कर लें और अपने इन दोनों अंगूठों पे ऐसे देखना है, ठीक है, गौर करना है, और घड़ी के सिर्फ 3 मिनट सही। सिर्फ देखना है अंगूठों पे। आप यकीन जानिए अभी करके देखें, आप महसूस करें आपके जिस्म क्या रेशा रेशा, रग रग और पट्ठा पट्ठा ऐसे है जैसे जकड़न से खुल रहा तमाम है। उंगलियां जुड़ी हुई हैं आपस में, जनाब, जोड़नी जी। ये और उसके देखिए। बाद अंगूठे को देखना है, ये देखिए, नाखूनों को। जी नाखून दोनों ठीक है। अंगूठे जो हैं। 3 से 4 मिनट, कुछ सिर्फ पढ़ने 3 की मिनट, जरूरत नहीं है, कुछ भी सिर्फ नहीं, बस सिंपल सिर्फ देखें। मरकूज करना है, तवज्जो। ठीक है और इससे जिस्म खुल जाता है, तबीयत फ्रेश हो जाती है। ठीक है, और फिर थकान का इलाज मैंने आपको अर्ज किया, तस्बीहात फातिमा। सही 33 बार सुभान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह, 34 बार अल्लाहु अकबर। मुझे ने एक साहब ने अजीब बात बताई, मुझे कहने लगे कि मेरी टांगें बिल्कुल ख़त्म हैं, मैं तरावी खड़े होकर पढ़ता हूँ, हर 4 तरावी के बाद मैं तस्बीहात फातिमा पढ़ लेता हूँ, फिर फ्रेश हो जाता हूँ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं बड़ा हैरान हुआ। हर 4 तरावी के बाद वक्फा होता है कुछ तस्बीहात का, मैं तस्बीहात फातिमा पढ़ लेता हूँ, 33 बार सुभान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह, 34 बार अल्लाह। अल्लाहु अकबर। और इंशाल्लाह ताला उससे जो है बरकत, ये तमाम थकावट जो है वो दूर हाँ हो जी, जाएगी। हाँ इसमें तमाम दफ्तरी अमूर में फिर क्यों साहब ये भी बड़ा मसला है, बच्चे बैठते हैं मोबाइल पर आजकल, लैपटॉप पर। वो आपने पहले ही बताया कि बड़े उसके जो है बड़े उसके नेगेटिव असरात हैं, जी, जी। तो उससे भी अवॉइड करना चाहिए। लेकिन उसकी वजह से नज़रें भी कमज़ोर हो रही हैं बहुत ज्यादा। अगर उसको रोकने का कोई अभी तरीका, मोबाइल को रोकना तो है जी। लेकिन नज़र ना वीक हो जाए। सोते वक्त मेरे आका कमली वाले का फरमान है सुरमा। अब मैं सुरमे की बात थोड़ी सी कह दूं। जी हिरोशिमा और नागासाकी जापान के 2 वो शहर हैं जिनमें सेकेंड वर्ल्ड वार 1945 में एटम बम गिराया, ठीक है और हर चीज मोम हो गई, पानी हो गया, खत्म हो गया। ठीक है उनके साइंसदानों ने अजीब रिसर्च की, और रिसर्च मेरे पास मौजूद है कि अफसोस ये है कि अगर हमारे हर जापानीज के बदन पे सुरमा मला हुआ अगर होता तो एटम बम असर क्या न कहने क्या कहने। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आजकल हमारी हवाओं और फजाओं में ताबकारी है जी बिल्कुल है जी है और हमारी हवाओं और फजाओं में धुआं है जी। लेड है जी और उसकी आलूदगी है, और आंखें उससे मुतासर होती हैं। जी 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 मैं आलूदगी का आपको एक थर्मामीटर बताता हूँ। आप अंदरून शहर चले जाएं, जी वापसी पे आके ना नाक के यूं नथनों में सफेद टिश्यू मार के अंदर से चेक करें, आपका सारा वो नाक बताएगा कि आलूदगी कितनी गई है अंदर। और बड़े खुसूसन शहर तो बहुत ज़्यादा आलूदा है, तो उसके लिए अब तो इस आलूदगी का इलाज सारी साइंस वापस लौट रही है। साइंस पहले कहती थी सुरमे में लेड है, जी अब कहती है उसमें एंटी लेड भी है। ठीक ठीक। तो आंखों में सुरमा डालें और बेहतरीन इलाज है इंशाल्लाह ताला, जो है इसका असर ज़रूर होगा। किसी कॉल ले लेते हैं फिर इंशाल्लाह वापस आते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, बात कीजिए, अपना नाम बताइए, हकीम साहब को सुन रहे हैं। जी जी बात कीजिए। जी मैं साथिया बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। एक तो मसला है, 2 मसले हैं। एक तो मसला मेरी नानी का और एक मेरी बेटी का है। मेरी नानी का मसला ये है ना कि उनके हाथ पाँव बहुत ज्यादा कांपते हैं, यानी कि रश शास्त्री कहते हैं वो है नहीं, बैठी हो तो खुद ब खुद हाथ पाँव में जिस्म हिलता रहता है उनका।
और दूसरा मसला मेरी बेटी का है ना कि उसके हार्मोन्स बहुत अनबैलेंस हैं और लगोरिया भी है, उसके साथ जिस्म और चेहरे पर ब्लैक बाल और मोटापा। ठीक है जी, शुक्रिया जी। पहले मैं नानी अम्मा का इलाज बताऊंगा। जी आजकल एक बीमारी बहुत ज़्यादा रिवाज पकड़ रही है, राशे की बीमारी, पार्किंसन, राशे की बीमारी बहुत बढ़ रही है। मैं मरी में गया तो वहाँ मैं एक दीवार पे बैठा हुआ था कचहरी में, तो एक डॉक्यूमेंट्स में सिग्नेचर करवाने थे। तो मैंने एक बाबा जी को देखा कि वो ऐसे कांप रहे हैं और लंडे के कपड़े दीवारों पे टांक रहे हैं जर्सियां वगैरह बेचने के लिए। जी तो मैं उनके पास किया, मैंने कहा बाबा जी इलाज, कह रहे बहुत इलाज कराया, गरीब आदमी हूँ, मजीद नहीं करा सकता। मैंने बाबा जी को 2 चीज़ें लेकर दी, भुने हुए चने छिलका समेत, बने हुए चने छिलके वाले, ठीक है और किशमिश, मुनक्का, बड़ी किशमिश। ठीक है एक छोटी सौगी होती है, एक बड़ी, उसे मुनक्का कहते हैं, ठीक है बड़े अंगूर वाली। जी वो मैंने उनसे अर्ज किया, उनको लेकर दी। इसको हम वजन लेके आप मुट्ठी मुट्ठी दिन में चंद बार, 5-10 बार आप खाते रहिए। ठीक है खुश हुए, दुआएं दी। कुछ अर्से के बाद फिर जाना हुआ तो बाबा जी बैठे हुए थे अपने कपड़े लगा के, पत्थर पे बैठे हुए थे। मैं गया तो एकदम ऐसे उठे भट्ट साहब जैसे कोई 18 साल का जवान क्या ऐसे कहें, उठे, क्या और मुझे कहें, लिपट गए जबरदस्त, सुभान अल्लाह, और सुभान। कहने लगे कि ये दुनिया की लाइलाज बीमारी है। मैं लाहौर के डॉक्टरों के पास भी गया था मरीज से, लेकिन ये किशमिश और मुनक्का और भुने हुए चनों से बीमारी खत्म हो गई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ठीक है मैं इसके और कभी फायदे बताऊंगा। और हमारी मोहतरमा जो अपनी हार्मोनल लिकोरिया वगैरह इनकी बीमारियों के बारे में बता रही हैं, इसके ऊपर भी हकीम साहब बात कर लेंगे, पहले ब्रेक हाँ, पे ले लें जी, फिर, ताकि तफसीलन जो है जवाब आप जी, भी दे बात सकें। कीजिए। हकीम साहब हमारे साथ हैं नाज़रीन, जवाब भी जो है वो दिया जाएगा, लेकिन एक ब्रेक का वक्त है, आप हमारे साथ ही रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, शहर रमज़ान में एक बार फिर खुश आमदीद। हकीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं और ब्रेक पर जाने से पहले एक सवाल था जो कि आधा रह गया, उसका जवाब जो है इंशाल्लाह ताला हकीम साहब अभी आपको देंगे। जी हकीम साहब। एक तो मैंने उनकी मोहतरमा नानी साहबा के लिए जी किशमिश, मुनक्का और बादाम, चने बताए थे, भुने चने और मुनक्का जी यानी बड़ी जी और दूसरा इनके लिए इनके हार्मोन्स, लिकोरिया, ये तकालीफ, जी इसके लिए मैं इनसे अर्ज़ करूंगा कि ये सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सा टोटका इस्तेमाल करें। जहां बड़ी बड़ी दवाएं नाकाम हो जाती हैं, वहां एक छोटा सा टोटका मैं इनको देता हूं। इसबगोल का छिलका 2 चम्मच, ठीक है जैतून का तेल 1 चम्मच सही और कलवंजी 1 चुटकी। ठीक है मैं फिर दोहरा दूं, इसबगोल का छिलका 2 चम्मच, जी जैतून का तेल 1 चम्मच और कलवंजी 1 चम्मच, 1 चुटकी। ये सुबह शाम दूध से पानी से ले लें। ठीक है चंद दिन, चंद हफ्तों में इसका अनोखा रिजल्ट मिलेगा, सेहत, तंदुरुस्ती, हैरत अंगेज। इंशाल्लाह। और वो जो मैंने मुनक्का और बादाम की बात अर्ज की थी, मुनक्का और वो- चने, चने, माजरत, चने, उसके और बहुत कमालात। ठीक है एक साहब थे कराची में, बूढ़े हो गए, बीवी कब की फौत हो गई, औलाद जवान हो गई, उनको ये राशा था, पार्किंसन की बीमारी। चंद माह इस्तेमाल किया। हमारे एक मास्टर साहब हैं, मुझसे कहने लगे, बाबा जी मुझे कहने लगे कि अब होन ठीक हो गया, होन कोई बुड्ढी भी ला दो। अच्छा, मतलब जवानी वापस आ जाती है। हाँ, बूढ़ों के लिए भी इस अच्छी चीज है। टॉनिक ठीक में है, ये टॉनिक भी है, ठीक है आसाब के लिए, पट्ठों के लिए, कुव्वत खास के लिए, ये सही। बहुत अजब चीज़ है। सही, ज़बरदस्त। ज़रूर इसको जो है हमारे देखने वाले इसको फॉलो करेंगे। हकीम साहब कॉल्स भी आ रही हैं, लेकिन उससे पहले हाजिरी भी बैठे हैं जी हाँ। इंतज़ार में, आपके कोई सवाल उनके पास भी हैं, उनकी तरफ रुक कर जी लें। इंशाल्लाह। जी पूछिएगा, जिन्होंने सवाल पूछना है। अस्सलाम वालेकुम वकील साहब, आपसे पूछना है कि ये जो सांस की बीमारी जिसको ये डॉक्टर साइनोसाइटिस बोलते हैं, इसके लिए कोई ऐसा वजीफा बताएं या कोई इलाज बताएं, क्योंकि मेरे हिसाब से तो ये लाइलाज है। वो कभी कहते हैं इसको ऑपरेट कर लें, कभी कहते हैं इसका ये कर लें, वो कर लें, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। तो साइनोसाइटिस का जो प्रॉब्लम है इसके बारे में कुछ थोड़ा हमें बताइए। 2 इलाज 1 वजीफा, इंशाल्लाह लाइलाज मर्ज आपको खुद रिजल्ट मिलेगा। 11 काली मिर्च रात को चबा के सो जाए। 11 काली मिर्च, ठीक है 11 काली मिर्च रात को चबाएं और चबा के सो जाएं। ऊपर से 1 घूंट पानी पी लो। ठीक है जैतून का तेल ले लें और जैतून के तेल पे अब जो वजीफा बता रहा हूँ वो ये है, 1001 बार सूरत कुल या अय्युहल काफिरून, ये जिंदगी में 1 दफ़ा पढ़नी है।
सही। 1001 बार सूरत कुल या अय्युहल काफिरून हर दफ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम साथ हो, अव्वल आखिर 7 बार दरूद पाक। जैतून के तेल पे दम करें, भवों पे लगाएं, कानों पे लगाएं और नाक में लाजिम डालें। सोते वक्त 3-4 कतरे इधर हलक के अंदर चला जाए और इसे कुकिंग में इस्तेमाल करें। ये जितना भी रेशे की, दमे की, साइनस वगैरह, एलर्जी, नाक की हड्डी बढ़ा हुआ होना, इंशाल्लाह ठीक हो जाए। इंशाल्लाह सही। ठीक है हकीम साहब, जैसे कि कॉल्स भी आ रही हैं, लेकिन उससे पहले हम कोशिश करते हैं कि हाज़रीन से कुछ सवाल और भी ले लें। जी पूछिएगा जिन्होंने सवाल पूछना है। अस्सलाम वालेकुम, मैंने ना नमाज के बारे में पूछना था। सुबह फजर की नमाज के लिए उठा नहीं जाता और बहुत ज़्यादा सुबह अलार्म लगा लेते हैं मगर उठ जाते हैं, मगर वो कहते हैं ना कि हिम्मत नहीं पड़ती कि फ़जर की नमाज के लिए जाएं। और कुछ ऐसा तरीका बता दें कि फ़जर की नमाज बआसानी पढ़ी जाए और बंदा फजर के टाइम उठ पड़े। आप पूरे यूरोप का सफ़र करें, मगरिब से मुराद मगरिब है, उनकी मगरिब की नमाज उनके यहाँ है या नहीं है, सारा कारोबारी निज़ाम ख़त्म। ऐसे ही है सिवाय हॉस्पिटल और चंद 1-2 पॉइंट्स के, ज़रूरी बाकी सब बंद, ख़त्म, स्टॉप। गुजारिश ये है कि जल्दी सोना, जल्दी उठना, ये ज़िंदगी के कामयाब तरीन लोगों का बेहतरीन जीना है, तरीका है। ठीक है। एक तो जल्दी सोने की कोशिश करें, दूसरा एक मैं अलार्म बताता हूँ, रूहानी अलार्म। ठीक है। वो है अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, सिर्फ 11 दफ़ा पढ़ के सो जाए। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, जो फजर की नमाज में अजान में बोला जाता है। कमाल चीज़ है। ठीक है। आप तहज्जुद के लिए उठना चाहते हैं, आप फजर की नमाज के पाबंद होना चाहते हैं, और फिर उठने के बाद ये है कि आप ये चाहते हैं कि उठ के फिर, जैसे हमारे जवान कह रहे हैं कि फिर तौफीक नहीं होती, कुव्वत नहीं होती, हिम्मत नहीं होती, तो निकलना नहीं जाता बेड से। जा तो उसके लिए ये है कि अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, ठीक है, यकीन से पढ़ें और जब तक नींद ना इसको पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए। 11 दफ़ा पढ़ लें, इंशाअल्लाह ताला आपको खुद ब खुद इसका रिजल्ट मिलेगा इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से। और जल्दी सोएं। सही, जल्दी सोएं और फिर जल्दी भी उठेंगे, अपने कामों पे जाएं ताकि मसरूफियात ज़िंदगी जो है वो आगे बढ़े। कि सब एक बार फिर हाज़रीन की तरफ रुख कर लेते हैं। जी पूछिएगा जिन्होंने सवाल पूछना है। मेरे ना पापा को शुगर है, तो वो ना दिन भर सारा ठीक रहते हैं और रात को जो है ना उनको थकन बहुत ज़्यादा महसूस होती है, टांगें दर्द करती हैं, यहाँ पेट के पास दर्द होती है और उठ के बैठ जाते हैं और कभी चलना शुरू कर देते हैं ऐसे। वो फिर दवाएं उनको तो ठीक रहते हैं, उसके बाद फिर जितना हो सके तो करते हैं हम। वो कोई वजीफ़ा बता दें हमें। वालिद के पाँव की मालिश किया करें। करते हैं, बहुत ज़्यादा करते हैं। आप हाँ जी मैं। बहुत अच्छा, फिर तो आप खुशकिस्मत। जो शख्स अपने वालिद और वालदा के पाँव को बोसा देगा, एक टोटका बताता हूँ बड़ा कमाल का, अल्लाह सदा इन होंठों को कलमे की तौफीक देगा। सुभान अल्लाह। और इन होंठों से आखिरी वक्त में कलमा जारी होगा। जो वालिदैन के साथ कड़वे बोल नहीं बोलेगा, नजरें झुकाए रखेगा और उनके पाँव को बोसा देगा। इनके वालिद साहब के लिए अर्ज करूंगा कि एक तो पिंडलियां और पाँव की अच्छी तरह तेल कोई सा हो उसकी मालिश लाजिम करें। ठीक है। नाफ को तेल से हमेशा भरे रखें जी। और एक टोटका है, किन्नू के खुश्क छिलके ले लें। हम अक्सर ये मुतंजन, जर्दा मीठे चावलों में डालते हैं, ऐसी है। वो खुश्क छिलके एक पाव ले लें, उन्हें बारीक पीस लें, 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम लें। हर वो शुगर का मरीज जो कहता है रात को बेचैनी, इचिंग और पाँव में कुड़ल तकलीफ और बेचैनी, किसी किस्म की दर्दें, वो ये करके देखें। ठीक है इंशाअल्लाह ताला। बहुत बेहतरीन सस्ता सा टोटका है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हकीम साहब गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, एक ब्रेक ले लेते हैं, तो फिर इंशाल्लाह वापस आएंगे, तो फिर आप कॉल्स भी लेनी है। नाज़रीन शहर रमज़ान में वक्त है एक ब्रेक का, आप देखते रहिए शहर रमज़ान। वेलकम बैक नाज़रीन, शहर रमज़ान में एक बार फिर खुश आमदीद। हकीम साहब हमारे साथ मौजूद। हकीम साहब जैसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, कोशिश है कि कम से कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा जो है हमारे देखने वाले, चाहने वाले और मुखलिस जितने भी हैं वो कॉल भी कर सकें और हाज़रीन से ही बात हो सके। एक कॉल आपकी इजाज़त से ले लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, बात कीजिए, अपना नाम बताइए। हकीम साहब को सुन रहे हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, बात कीजिए। हाँ जी, मैं फायदा बात कर रही हूँ कराची से। जी बताइए। मैं फायदा बात कर रही हूँ कराची से। मुझे 3 साल से यूरिन में इंफेक्शन है और
और वो इन्फेक्शन इतना ज्यादा हो गया है कि वो किडनी में भी इन्फेक्शन हो गया, किडनी में स्वाइल भी हो गई है राइट साइड किडनी में। और तीन साल दूसरा मेरा ये सवाल है कि मुझे माशाल्लाह मेरा 3 साल का बेटा है और उसके बाद मुझे 2 बार प्रेगनेंसी हुई है। दोनों बार हर 3 महीने तक मेरी मिस कैरेज हो जाता है। जब जैसे तीसरा मंथ स्टार्ट होता है मेरा मिस कैरेज हो जाता है। मुझे इसका कोई दोनों का कोई इलाज बताएं। ठीक जी। 2 दवाएं अर्ज करूंगा, एक वजीफा। अल मालिको अल कुद्दूसो अस्सलाम, अल मालिको अल कुद्दूसो अस्सलाम। हर नमाज के बाद एक तस्बीह पढ़ें, अवल आखिर 3 बार दरूद पाक, और इसी वजीफे को दिन रात वज़ू बेवज़ू बहुत ज़्यादा उठते बैठते पढ़ें। ठीक है जी। दूसरा ये है कि किसी भी अच्छे दवाखाने की सिपारी पाक ले लें। एक दवा है उसका नाम है सिपारी पाक, ठीक है, वो ले लें। मेरे दवाखाने की बनी हुई नहीं है, वो कम से कम 10 डबियाँ खाएं, पहले फैसला करें। सही और एक और दवा है जवारिश जालीनूस, जी। वो भी 10 डबियाँ खाएं। मैं 10 डबियाँ वैसे कह रहा हूँ, ये तो 2-3 डबियों में ठीक हो जाएंगे मैक्सिमम 10 तक जाएं आप जहन जी, बना के। जी। ठीक है, और उसका तरीका उस पर लिखा हुआ होगा। अच्छा, जितना लिखा हो उसकी मिकदार डबल कर दीजिए ठीक है, और डबल मिकदार में इस्तेमाल कीजिए। सही। इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा और इनके मसाइल हल होंगे इस वजीफ़े से भी, और इनकी जिस्मानी तौर पे और ज़ेर नाफ जो इन्फेक्शन वगैरह जितने भी हैं वो सारे मसाइल हल होंगे इंशाल्लाह कुछ अर्सा लगातार ज़रा कुछ ऐसा करें, इंशाल्लाह इसका ज़रूर असर होगा। क्योंकि साहब एक और कॉल ले लेते हैं जी जी। तो फिर इंशाल्लाह बात करेंगे आगे। जी अस्सलाम वालेकुम, बात कीजिए, अपना नाम बताइए। हकीम साहब को सुन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी जी बात कीजिए। मेरा नाम नवीद है। जी जी ते ਉਹ ਨਾ ਮੇਰੀ ਨਾ ਹਮਸ਼ੀਰਾ ਦਾ ਮਸਲਾ ਵਾ, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈਗਾ ਰਕਈਆ ਬਾਨੋ। जी मसला ਰਕਈਆ ਬਾਨੋ ਨਾਮ ਆ ਤੇ ਵਾਲਦਾ ਨਾਮ ਹੈਗਾ ਵਾ ਸ਼ਰੀਫਾ ਬੀਬੀ। ਉਹ ਟੈਸਟ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਕਰਵਾਇਆ, ਟੈਸਟ ਬਿਲਕੁਲ ਕਲੀਅਰ ਆਇਆ। ਤਾਂ ਹਨਾ ਦਿਲ ਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਨਾ ਕਰਵਾਉਂਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹਰ ਟਾਈਮ, ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਨਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਪਾਗਲ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦਾ ਵਾ। ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਿਸਾਬ ਲਵਾਇਆ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੀਤਾ ਕਰਾਇਆ ਵਾ। ठीक है, ठीक है जी। हेलो जी शुक्रिया जी हकीम साहब। कितना कराया? जादू के असरात महसूस होते हैं जी अगर वाकई जादू है, कोई थाल ले लें, कोई टब ले लें, कोई बर्तन ले लें, उसमें ताज़ा पानी भर के टखनों तक पानी आए, पाँव उसमें डाल लें, ठीक है, और 8 तस्बीह या कहारों की, ठीक है, 8 तस्बीह अव्वल आखिर 8 बार दरूद पाक सही पढ़ें, और अपनी जादू, अपनी बीमारी, अपनी तकलीफ, नजर बद, शैतानी अमल, सिफली अमल का सख्त तसव्वुर करें सही, और उसे मुसलसल पढ़ें। ठीक है, पानी फेंक दें, शाम को फिर पानी लें, पढ़ें। मेरे ख्याल में 8 दिन में या 80 दिन में, चंद दिन चंद हफ्ते कर लें, पुराने से पुराने जादू ख़त्म हो जाए। ठीक है इंशाल्लाह। ठीक है हकीम साहब, एक और कॉल ले लेते हैं। और यही वजीफ़ा सारा दिन या कहार पढ़ते भी रहें। जी कॉल लीजिए। ठीक है, ठीक है, कॉल भी लेनी है हकीम साहब, उससे पहले हाजरीन की तरफ एक रुक कर लेते हैं और सवाल यहाँ से लेते हैं। जी पूछिएगा सवाल। जी मेरा नाम उस्मान सईद है। मेरा सवाल यह है कि मेरी ना कमर से लेकर टांग तक दर्द रहती है, हर टाइम दर्द रहती है। जब मैं स्पेशली जब मैं रात को जब मैं लेटता हूँ लेफ़्ट साइड पे, जब मैं लेटता हूँ रात को सोने के लिए, तो तब तो ज़्यादा दर्द इख्तियार करती है। तो डॉक्टर साहब ने मुझे ऑपरेशन का सजेस्ट किया हुआ, तो आप बता दें कोई मेहरबानी करने में। आपका डिस्क का मसला है? जी डिस्क स्लिप हुई है मेरी। हाँ, L5 L4 तो नहीं? L4 L5 ही है जी। ठीक, आपके नाम के इस्तिखारे से पता चला है। ये चीज़ आपके नाम के इस्तिखारे से पता चली है। मैं कोई गैब का इल्म नहीं जानता, अल्लाह का इल्म कामिल है, मेरा इल्म कामिल नहीं। आप एक काम कीजिए मोहतरम, आपको एक टोटका बताता हूँ। मेथरे और छोटी इलायची, मेथरे और छोटी इलायची, असल में इनके नाम के इस्तिखारे से जो मैंने बताया है, जी अगर सबको बताना शुरू कर दूँ फिर काले संभाल ही नहीं जाएंगे। जी जी बिल्कुल, लिहाजा ना बताएं, उसको चुप करके इलाज बता दें। बेशक, ठीक है, ठीक है ना। छोटी इलायची और मेथरा ऐसा ज़बरदस्त इलाज है। मेथरे के बीज वो जो अचार में डालते हैं, ठीक है, और छोटी इलायची सब्ज हो, छिलका समेत हो। एक छटाक वो, एक छटाक बारीक पीस लीजिए और 1 चम्मच सुबह शाम या सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें, और आप बहुत ही नहीं चंद ही दिनों में रिजल्ट पाएंगे।
और जहां दर्द है ना, इस टांग पे ऐसे लेफ्ट साइड पे है, लेफ्ट साइड पे ऐसे, बाएं साइड पे ऐसे हाथ फेरते हुए आपने एक लफ्ज पढ़ना है, कहफ। ये सूरत कहफ है ना कुरान में, जी बिल्कुल। कहफ, बस यही लफ्ज कहफ पढ़ना है 11 बार, दिन में 11 बार, 11 बार दिन में 11 बार, वक्त कुछ 1-2 दिन में रिजल्ट मिलेगा इंशाल्लाह, अल्लाह के फज़ल। ठीक है हकीम साहब, जैसे कि आज भी हमने पूरी कोशिश की कि तमाम कॉल्स भी ले सकें और देखने वाले जो हैं वो इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें। इंशाल्लाह कल जो है ये सिलसिला दोबारा से जारी रहेगा, पूरा रमज़ान कोशिश यही रहेगी। नाज़रीन आप देखते रहिए शहर रमज़ान। एक ब्रेक के बाद जुगन काज़िम आपको ज्वाइन करेंगी। हमें कल तक की इजाज़त दीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।